एक जंगल में टीनू चिड़िया और चिंकी चिड़िया रहा करते थे। दोनों का घोंसला आमने सामने था, लेकिन तब भी चिंकी चिड़िया टीनू चिड़िया से कोई बात नहीं करती थी। एक दिन चिंकी चिड़िया ने एक अंडा दिया। टीनू चिड़िया सामने से उसे देख रही थी। अरे बाप रे, इस अंडे के पास बैठे बैठे कितनी देर हो गई, मुझे तो अब थोड़ा घूम कर आने का मन हो रहा है। ये कहकर वो उड़ान भरने ही वाली थी कि तभी टीनू चिड़िया ने उससे कहा, अरे चिंकी चिड़िया, अपने अंडे को इस तरह से घोंसले में अकेला छोड़कर जाना ठीक नहीं होता। कहीं उसे कोई नुकसान हो गया तो? मुझे ज्ञान देने की जरूरत नहीं है, मैं अपने अंडे का ख्याल खुद रख सकती हूँ। 10 मिनट में वापस आ जाऊंगी। अंडे के पंख थोड़े हैं तो वो कहीं भाग जाएगा। ये कहकर चिंकी चिड़िया अपने घोंसले से उड़ गई। चलो मैं ही इसके अंडे की देखभाल कर लेती हूँ, इसे तो कुछ समझ ही नहीं आता। तभी टीनू चिड़िया के पास मोनू कबूतर आया। टीनू चिड़िया जल्दी से चलो, तुम्हारी बहन मीनू चिड़िया तुमको बुला रही है। उसके पेट में फिर से दर्द उठ रहा है। अरे इसके पेट का दर्द जाता ही नहीं है, हर 2 दिन बाद फिर से उठ जाता है। ये कहकर उसने कबूतर से कहा, ठीक है मैं चलती हूँ, पहले नीले बाग में जाएंगे, वहाँ से जड़ी बूटी लेकर मीनू के पास चलते हैं। तीनों चिड़िया मोनू कबूतर के साथ वहाँ से चली गई। अब वो अंडा बिल्कुल अकेला था। तीनों चिड़िया को उस अंडे की फिक्र हो रही थी। मीनू चिड़िया को जड़ी बूटी खिलाकर वो तेजी से वापस अपने इलाके में पहुंची। वहां जाकर उसने देखा चिंकी चिड़िया के घोंसले से अंडा गायब है, तो वो हैरान रह गई। अरे ये अंडा कहाँ गायब हो गया, ये तो घोंसले में ही था। तभी चिंकी चिड़िया वहां आ पहुंची। उसने देखा कि उसका अंडा गायब है और टीनू चिड़िया उसके घोंसले वाली डाल पर ही बैठी है। तुमने मेरे अंडे का क्या किया, कहाँ गायब किया उसे? मैं क्यों उसे गायब करूंगी, मैं तो खुद ही उसे गायब देख हैरान हूँ। तुम अपने घोंसले पर थी, मेरी डाल पर बैठी हो, अब तुमने ही गायब किया मेरे अंडे को। उन दोनों में खूब बहस हुई। तीनों ने उसे समझाने की कोशिश की, लेकिन चिंकी चिड़िया कुछ भी समझने को तैयार नहीं थी। वो अब तीनों से ईर्ष्या रखने लगी। कुछ दिन गुजरने के बाद तीनों चिड़िया ने भी एक अंडा दिया। उसे देखकर चिंकी चिड़िया को बहुत जलन होने लगी। कुछ दिन गुजरने के बाद तीनों के पास फिर से मोनू कबूतर आया। टीनू चिड़िया जल्दी से मेरे साथ चलो। क्या हुआ, फिर से मीनू को कुछ हुआ है? मीनू को कुछ नहीं हुआ, मेरी बीवी के पंख में चोट लगी है, बेचारी बहुत दुख में है। लेकिन अब तो मेरे घोंसले में मेरा अंडा रखा है, मैं इसे किसके भरोसे छोड़कर जाऊंगी? अरे वो देखो सामने चिंकी चिड़िया बैठी है ना, वो इसकी देखभाल कर लेगी। चिंकी चिड़िया से कुछ भी कहने की तीनों चिड़िया की हिम्मत नहीं थी, लेकिन सोनू कबूतर ने उसे झट से सब बता दिया। ठीक है, जब तक तुम वापस नहीं आ जाते मैं इसका ध्यान रखूंगी। ये सुनकर तीनों चिड़िया ने चिंकी का खूब धन्यवाद किया और फिर सोनू कबूतर के साथ वहाँ से चली गई। इसने मेरे अंडे को नुकसान पहुँचाया था, अब इससे बदला लेने का वक्त आ गया है। चिंकी चिड़िया बुरा इरादा करते हुए वहाँ से उड़ गई और कालू बाज को अपने साथ लेकर आई। अरे वाह, एकदम कड़क अंडा है ये तो। हाँ, तुम्हारा है ये, इसे जल्दी से अपना आहार बना लो। कालू बाज ने उस अंडे को खा लिया और फिर बोला, वाह, मजा आ गया। अब ये बताओ, अगली बार कब दावत है मेरी? जल्द ही होगी, अगला अंडा आते ही मैं तुम्हें सब बता दूंगी। ये सुनकर वो वहाँ से चला गया। तभी तीनों चिड़िया वापस आई। उसने अपने घोंसले से अंडा गायब पाया तो उसके पैरों तले जमीन निकल गई। मेरा अंडा कहाँ